हाँ जी डे हो गया 8वां तो आज देखो अज तो हजे अद्धा घंटा होया उदों मैं फीड पा के गया सीगा ते थोड़ी ही रह गई है तो बाकी इन्होंने खा ली है। तो पानी भी अज पाता सीगा ते इहदे विच एक वो दवाइयां पाइयां ते नाल गुड़ पाया। तो कल जिहड़े 2 चूजे सीगे उन्हां चों एक तां पिया सैट हो गया अगे नालों ते एक मर गया सीगा ते बाकी सारे एक्टिव है हुण।